सो गाइस मैं हूं संदीप और गाइस आज है मेरे पास एक बलून और एक छोटा सा नट। और गाइस अगर हम इस नट को जो है इस बलून के अंदर डाल दें और फिर इस बलून के अंदर जो हवा भरकर इसको जो है ऐसे राउंड घुमाएंगे तो इसमें से निकलता बहुत ही मज़ेदार साउंड जो कि सुनने में काफ़ी मज़ेदार लगता है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। और आप भी जो है इस एक्सपेरिमेंट को अपने घर पर भी कर सकते हो। और गाइस मेरे पास है एक छोटे वाला नट भी और इसको भी डालेंगे इस बलून के अंदर और देखते हैं इसमें से भी जो कितना प्यारा साउंड निकलता है। आप जो है नीचे लाइक का बटन वो जल्दी से दबा दे। चलो फटाफट से शुरू करते हैं। तो गाइस अभी लेते हैं बलून को और इस जो छोटे वाले नट को जो है इसको डाल लेते हैं इसके अंदर और अब इसके अंदर भरते हैं हवा। तो गाइस इससे ज़्यादा बड़ा भी नट ना लें वरना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से जो है बलून फूट जाएगा और नट जो है आपको इंजर कर सकता है। बस ज़्यादा भरेंगे तो फूट जाएगा भाई ये। और अब जो इसको घुमा के दिखाते हैं राउंड और फिर देखते हैं किस तरह का साउंड इसमें से निकलता है। सो गाइस है ना मज़ेदार। यदि तेज स्पीड से घूमता है तो साउंड इतना मजा नहीं आता। जब ये मंदा हो जाता है ना, देखो जब ये धीरे से करता है ना, जब धीरे से घूमता है तब बहुत ही मजेदार साउंड निकलता है। एक बार फिर से करते हैं। सॉरी, अरे यार घूम क्यों नहीं रहा ये। अभी कैसा लगा साउंड आपको? बहुत ही मज़ेदार है ना। अभी डालते हैं छोटे वाले नट को भी तो देखते हैं किस तरह साउंड निकलता है इसके अंदर से भी। ये छोटा वाला नट है और बड़े वाला नट मैंने निकाल दिया इसके अंदर से। वो अब इसमें भरते हैं हवा। काफ़ी है। और अब यार इसमें से बहुत ही सुंदर आवाज़, कितनी प्यारी आवाज़ आ रही है इसमें से। देखो जितना छोटा है उतनी प्यारी आवाज़। देखो तो गाइस आप भी जो है इस तरह का एक्सपेरिमेंट अपने घर पर भी कर सकते हो। है ना मज़ेदार। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। इसकी बिल्कुल बारीक आवाज़ है, बिल्कुल बारीक। सो गाइस अगर आपको हमारी वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी कर लेना ऐसी और इंटरेस्टिंग मजेदार वीडियोस के लिए। इस बार फिर मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।